गुरके चरण वाहे गुरु जाको मुश्किल अत बने तो ही कोई न दे लागू होए दुश्मना साख भी भज खले सबो पज्जे आसरा चुके सब असराओ लगे न तत्ती वाओ चरण हृदय बसाए दुख दुश्मन तेरी हाथ बलाए गुर के चरण हृदय बसाए दुख दुश्मन तेरी हाथ बलाए गुरु गुरु जप नीत हमारे गुरु जप नीत हमारे गुरु गुरु जप गुरु वाहे गुरु नीत हमारे गुरु गुरु जप नीत हमारे गुरु गुरु जप गुर का शब्द तेरा संग सहाई दयाल पाए सगले जी पाई गुर का शब्द तेरा संग सहाई दयाल पाए सगले जी पाई गुर का शब्द वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। ये सन ज्ञानी कुलविंदर सिंह जी रूपो वाले बहुत विद्वान कवीशर जथा है खुद लिखते ने और साहबजाद का प्रसंग इन्होंने आप संगतान सरवण कराया है। उस कौम के बुरज अटल रहने मालक ओह अटारियां वड्डियां दी फुलां जहे मलूकड़े लाल जसदे पौंदे नीहां च रोड़ी हड्डियां दी कौम में मेरी ये समय ने ढोल मारे ऐपर ओदे च तेरी आवाज़ कोई ना जेड़ा मुर्दियां ताई नचा देवे किसे कोल तेरे जा साज कोई ना
ਚੱਖੜ ਲੱਖ ਝੁੱਲੇ ਇਨਕਲਾਬ ਆਵੇ ਅਰਸ਼ ਫਰਸ਼ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਉਡਾਉਣ ਵਾਲਾ ਐ ਪਰ ਤੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਜੰਮਿਆ ਨਹੀਂ ਧੂੜ ਵੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਸੋ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਰਹੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਵਿਦਵਾਨ ਕਵੀਸ਼ਰ ਜਥੇ ਢਾਡੀ ਜਥੇ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਗਿਆਨੀ ਤਰਸੇਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੋਰਾਂਵਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਸਰਵਣ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ ਸੋ ਆਓ ਜੁੜੀਏ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰਕ ਇਤਿਹਾਸ ਸਰਵਣ ਕਰੀਏ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਭੇਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਚਵਿੰਡਾ ਢਾਡੀ ਜਥਾ ਵਿਦਵਾਨ ਢਾਡੀ ਜਥਾ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸਨਮੁੱਖ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਸਰਵਣ ਕਰਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਕਵੀਸ਼ਰ ਜਥਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣ ਭਾਈ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇੜੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵੀ ਸਟੇਜ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਜਾਣ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਭੇਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਚਵਿੰਡਾ 15 ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇੜੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਗੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਅੱਖਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਦੋ ਜਹਾਨ ਦੇ ਵਾਲੇ ਕਲਯੁਗੀ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰਨ ਹਾਰੇ ਸਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਪਾਵਣੀ ਅਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਗੋਦ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਬਣ ਕੇ ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਾਵਨ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਲਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬੜੇ ਹੀ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਦੋ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਚੌਂਕੜੇ 'ਤੇ ਝੁਕਾ ਕੇ ਸੀਸ ਦਾਤ ਦੇ ਢੜੀ ਜੱਥੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਬਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਅਤੇ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸਮਾਂ ਆਪਣੇ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ ਗਿਣਤੀ ਮਿਣਤੀ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਚਰਨਾਂ ਅੰਦਰ ਬੰਦਨਾ ਨੇ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੇ ਸਾਥੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਬੰਦਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗੁਪਤ ਕਰ ਲਓ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਆਪ ਰੱਬ ਵਰਗੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦਾਤ ਦੇ ਢਾੜੀ ਜੱਥੇ ਨੇ ਖਿਮਾਂ ਦੇ ਜਾਚ ਘੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਾਵਨ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀ ਮਨ ਬਿਰਤੀ ਬਣਾਇਓ ਮਨ ਵੇਚੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕੇ ਪਾਸ ਅਤੇ ਸੇਵਕ ਕੇ ਕਾਰਜ ਰਾਸ ਮਨ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਅਰਪਣ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜੋੜ ਕੇ ਦੋ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਚੌਂਕੜੇ 'ਤੇ ਝੁਕਾ ਕੇ ਸੀਸ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਮਣੇ ਹਸਨ ਅਬਦਾਲ ਸਟੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਹਸਨ ਅਬਦਾਲ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਸਟਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾ ਕੇ ਕੌਮ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੋ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਾਵਣੀ ਅਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਤੋਂ ਅੜਕ ਜੇਲ੍ਹ ਵੱਲ ਨੂੰ ਰਵਾਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਨਜ਼ਰ ਬੰਦ ਨੇ ਉਸ ਗੱਡੀ ਨੂੰ 15 ਮਿੰਟ ਹਸਨ ਅਬਦਾਲ ਸਟੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਅਸੀਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਏ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਜਲ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮਾਸਟਰ ਬਾਬੂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਸੀਂ 15 ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਅੱਧਾ ਸਕਿੰਟ ਵੀ ਕਿਸੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਗੱਡੀ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਡੀ ਹੈ ਹਸਨ ਅਬਦਾਲ ਸਟੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਰੋਕੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਕੋਲ ਖਲੋਤਾ ਸੀ ਸਰਦਾਰ ਕਰਮ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰ ਕਰਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਪਣਾ ਖੱਬਾ ਹੱਥ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਦੇ ਮੋਢੇ ਉੱਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬਾਰੀ ਤੋਂ ਪਾਸੇ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮਾਸਟਰ ਬਾਬੂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਖਾਂ ਪਾ ਕੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀਏ ਸਰਦਾਰ ਕਰਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਿਰਾ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਫੜਾ ਫੋਕੀਆਂ ਖਾਲਸੇ ਮਾਰਦੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਪੁੱਤਰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦੇ ਹਾਂ ਵੀਰ ਭਰਾ ਸਿਰ ਲੱਥੇ ਤੇ ਵੀ ਤੇਗੋਂ ਹਾਰਦੇ ਨਹੀਂ ਰੁਲੂ ਰੇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਭਾਵੇਂ ਕਣੀ ਇੱਕ ਵੀ ਹੀਰੇ ਦੀ ਦਮਕਦੀ ਰਹੂ ਜਦ ਤੱਕ ਚੰਦ ਸੂਰਜ ਦੋਵੇਂ ਕਾਇਮ ਸੀਤਲ ਸ਼ਾਨ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਸਦਾ ਚਮਕਦੀ ਰਹੂ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਰੋਕ ਕੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਜਲ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਇਹ ਗੱਡੀ ਹਸਨ ਅਬਦਾਲ ਸਟੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਰੁਕੇਗੀ ਅਤੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਜਲ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਦੋਵੇਂ ਕੌਮ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਉੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਕੀਆਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਲੰਗਰ ਦੀ ਰਸਤ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਕਾ ਪਿਆਰਾ ਸਿੱਖ ਉੱਠਿਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਦੋਂ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮਾਸਟਰ ਬਾਬੂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਚਿਹਰੇ ਉੱਤੇ ਜਲਾਲ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਕੇ ਵਾਪਸ ਆਏ ਜੋ ਅਤੇ ਚਿਹਰੇ ਉੱਤੇ ਉਦਾਸੀਆਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਠਾਠਾ ਮਾਰੇ ਇਹਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮਾਸਟਰ ਬਾਬੂ ਗੱਡੀ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਹੁਕਮ ਹੈ ਇਹ ਗੱਡੀ ਸਟੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਨਾ ਰੋਕੀ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਇਸੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 81 ਸਾਲ ਦੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਾਤਾ ਉੱਠੀ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਜਲ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਵਾਂਝੇ ਹੀ ਵਾਪਸ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ
सेवा की जाएगी। हुण सेवा करने वास्ते भाई तारू सिंह वर्गा रूप धारण करना पवेगा, भाई मणि सिंह वर्गा रूप धारण करना पवेगा। सरदार प्रताप सिंह ने कढ के म्यान दे विचो तलवार धरती मां की छाती उत्ते तलवार की तिखी नोक रख के एक लंबी लीक खिंच के ते लीक के दूसरे सिरे उत्ते खलो के कौम का जथेदार एक रो परी तकरीर करता है कि इस लीक नो पार करे जिन्हें छाती डाके हसन अबदाल स्टेशन उत्ते आउंदी होई गड्डी नू रोके अपने वीरां दी जल पानी दे नाल सेवा करनी है, जिन्हों धन पुत्र धीआं दे नाल प्यार है वह इस लीक नू पार ना करे। कौम का जथेदार लीक के दूसरे सिरे उत्ते खलो के आईया हुई सिख संगत ने एक रो परी तकरीर हसन अबदाल स्टेशन उत्ते इस तरह कर रहा। जिहड़ियां संगतां पंजा साहिब की धरती तो आईयां सन उन्हां छाल मार के लीक नूं पार कर लिया।
रेल की लीह उत्ते गुरु की संगतां चौंकड़ा मार के बैठिया ते आने वाली गड्डी का इंतजार कर रही ने। हसन अबदाल स्टेशन उत्ते लॉसमेंट हुई कि फलानी गड्डी जिहड़ी अमृतसर की धरती उत्तों स्पैशल तैयार करके अड़क जेल में भेजी जा रही है। वह गड्डी कुछ मिनटों के हसन अबदाल स्टेशन उत्ते आ रही है। करम सिंह ते सरदार प्रताप सिंह की छाती के नाल इंजन टकराया आके जो सरदार प्रताप सिंह की छाती के नाल इंजन टकराया है ड्राइवर नूं इहो महसूस होया कि जिवें गड्डी दा इंजन किते बलवान चट्टान दे नाले आके वज्जा होवे। 2.5 फुट इंजन रेल दी लीह उत्तों उच्चा बुड़के फिर थले डिगा ते बहादुरां दी देह नूं लुताड़दा होया रेल दा इंजन अगे नंगिया है। सूरबीर बहादुर योधियां दे लहू दे खुबर दे विच खुब के इस गड्डी दियां हसन अबदाल स्टेशन उत्ते आप मुहारे ब्रेकां लगियां ने। गड्डी दा ड्राइवर, गड्डी दा गार्ड, गड्डी दा कर्मचारी वेख के हैरान ते परेशान हो गया है। एक गड्डी हसन अबदाल स्टेशन उत्ते किस तरह रोकी बहादुरां ने अपनी छाती डाके जिस तरह इस गड्डी नूं हसन अबदाल स्टेशन उत्ते रोके अपने वीरां दी जल पानी दे नाल सेवा कीती है। उस वेले दी दर्दनाक तस्वीर नूं दा दा ढाड़ी जथा एक गड्डी छंद विच आ संगतां दे सन्मुख बयान कर लगा है। एक गड्डी छंद जिन्ना लिखना औखा है उन्ना याद करना भी औखा है ते जिन्ना याद करना औखा है उन्ना स्टेज उत्ते बोलना भी औखा है। सूरबीर बहादुर योधिया ने 31 अक्तूबर 1922 ईस्वी नूं दोपहर का समा हसन अबदाल स्टेशन उत्ते अपनी छाती डाके आउंदी होई गड्डी नूं रोक के वीरां दी जल पानी दे नाल सेवा हे इंज कीती जी। सेवा देश दी जिंदड़िए बड़ी औखी ते गल्ला करनिया ढेर सुखालिया ने जिन्ना देश सेवा विच पैर पाया ते उन्ना लख मुसीबतां जालियां ने हो सानू दसिया श्री दशमेश जी ने के मौत विचों ही जिंदगी पाई दिए जदों लाड़ी आजादी दा जा होए पहला हस के मौत भी आही दिए गड्डी भर के स्पेशल तोरी हाँ गड्डी भर के स्पेशल तोरी अमृत सर शहर तो जदे बिच सी हो जी दे बिच सी पेंशनी सारे कैद किते गुरू जथेदार सी अमर सिंह सूरा अमित आगू लाल सिंह जी गड्डी चल दी हो गड्डी चल दी हवा ना जित के जांदी स्टेशन तो पंजा साहब दी हो पंजा साहब दी संगत ने सुने फल कई हो
सिंह साहब दी सूरा जिंदे भाई जथेदार दी मल लई मल लई हकाल से ने रात डोल के गड्डी ठल लई हो। इस तरह बहादुरां ने हसन अबदाल स्टेशन उत्ते गड्डी रोक के वीरां दी जल पानी दे नाल सेवा कीती। बेअंत ही सत्कारयोग सिख संगत वालों इतिहास पिड़माया हाजिर होइए जिन्हां दे नाम मेरे पातशाह महाराज आप जानदे ने। पहलियां दा धन्नवाद आउण वालियां नूं जी आया दादे ढाड़ी जत्न हुई भुलां दे खेमा बख्शो ते गज के आखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। साई सिरां जी जेकर ना दईए ते सौदे अणख दे नहीं नसीब हुंदे। कतलगाओ पूजियां जांदियां ने जिथे मावां दे लाल शहीद हुंदे। कबीर मरता मरता जग बुआ मर बिना जानिया कोए ऐसी मरनी जो मरे बोर ना मरना हो। जुल्म सिखर ते पहुंच गया जादा राजे बने कसाई शांतमई दी मूरत सी जादा लोदे उते बठाई दे विच कण गए सी जद नहीं मनिया सहारा युग पटाऊ योदे सतगुर पैनिया जो तलवारा। जुल्म सिखर ते पहुंच गया जादा राजे बने कसाई शांतमई दी मूरत सी जादा लोदे उते बठाई दे विच कण गए सी जद नहीं मनिया सिहारा युग पटाऊ योदे सतगुर पैनिया दो तलवारा। शांतमई चो उठी वीरता अणख जवाला पड़की मुगला दिया अखा विच ताइयू रोड़ा वांगर रड़की। एक मीरी ते एक पीरी दी वखो वखरिया तार एक मीरी ते एक पीरी दी वखो वखरिया तार युग पलटाऊ योरे सतगुर पैनिया दो तलवारा। तख्त का दरज गए सतगुर दिल्ली तख्त हलाता तख्त काल दरज गए सतगुर दिल्ली तख्त हलाता। भगती दी राखी लई शक्ति जीवन अंग बनाता धर्म ते नीति कर
ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਤੱਕੀਆਂ ਹਾਕਾਰਾਂ ਯੁੱਗ ਪਲਟਾਊ ਯੋਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪੈਨੀਆਂ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਹਰੀ ਮੰਦਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦਾ ਸੋਮਾ ਜੀ ਹਰੀ ਮੰਦਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦਾ ਸੋਮਾ ਨਾ ਮੜੀ ਦਾ ਸਾਗਰ ਸਾਵੇ ਉਸਦੇ ਖੜੀ ਵੀਰਤਾ ਧਰਮ ਨੂੰ ਕਰਨ ਉਜਾਗਰ ਸੂਰਮਤਾਈ ਤੱਕ ਦੁਸ਼ਮਣ ਖਾਂਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਾਰ ਸੂਰਮਤਾਈ ਤੱਕ ਦੁਸ਼ਮਣ ਖਾਂਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਾਰਾ ਯੁੱਗ ਪਲਟਾਊ ਯੋਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪੈਨੀਆਂ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਓ ਮਾਲਾ ਦੀ ਥਾਂ ਤੀਰ ਪਗੜ ਕੇ ਸਿੱਖ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਲਾਉਂਦੇ ਜੰਗੀ ਕਰਤਵ ਤੱਕ ਕੇ ਯੋਰੇ ਮਾਣ ਗੁਰਾਂ ਤੋਂ ਪਾਉਂਦੇ ਪਾ ਕੇ ਵਕਤ ਚਾਤਰਾਂ ਤਾਈ ਮਾਰਨ ਜਾਂਦੇ ਮਾਰਾਂ ਯੁੱਗ ਪਲਟਾਊ ਯੋਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪੈਨੀਆਂ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਵਿਧੀ ਚੰਦ ਸੂਰੇ ਦੀ ਨੀਤੀ ਕਦੇ ਰਾ ਡਿੱਠੀ ਹਰਦੀ ਵਿਧੀ ਚੰਦ ਸੂਰੇ ਦੀ ਨੀਤੀ ਕਦੇ ਰਾ ਡਿੱਠੀ ਹਰਦੀ ਮਲਦੇ ਹੱਥ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਵੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਸਿਰ ਦਰਦੀ ਇੱਕ ਮੀਰੀ ਜੀ ਇੱਕ ਪੀਰੀ ਜੀ ਇੱਕ ਮੀਰੀ ਜੀ ਇੱਕ ਪੀਰੀ ਜੀ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀਆਂ ਧਾਰਾਂ ਜੁਗ ਬਚਾਏ ਧਰਮੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪੈਨੀਆਂ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਟਰੇਨ ਤੱਕ ਕੇ ਜੰਗਾਂ ਦੇ ਸ਼ਮਿਆਨੇ ਸਿੱਖੀ ਖਤਮ ਕਰਨ ਲਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਲੱਭਦੇ ਫਿਰਨ ਬਹਾਨੇ ਮਹਿਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਟਕਰਾਈਆਂ ਲਾਉ ਮਿੱਝ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਯੁੱਗ ਪਲਟਾਊ ਯੋਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪੈਨੀਆਂ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਓ ਸ਼ਾਦ ਬਈ ਚੋ ਉੱਠੀ ਵੀਰਤਾ ਅਣਖ ਜਵਾਲਾ ਪੜਕੀ ਮੁਗਲਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਈਓ ਵਾਂਗਰ ਰੋੜਾ ਰੜਕੀ ਸਦਾ ਹੀ ਅਣਖੀ ਸਿਰ ਲੱਥਾਂ ਦੀਆਂ ਗਾਉਂਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਵਾਰਾਂ ਜੁਗ ਪਲਟਾਊ ਜੋਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪੈਨੀਆਂ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਆਓ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਅਸੂਲ ਹੈ ਸਭਾ ਸੰਗਤ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਓ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮਹਾਨ ਨਗਰਾਂ ਚੋਂ ਨਗਰ ਹੈ ਪਿੰਡ ਮੀਰਾਂਕੋਟ ਬੜੇ ਨਗਰ ਨੇ ਪਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨਗਰਾਂ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸਕ ਨਗਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੋੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਯੋਧੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਰ ਜਾਣ ਦੇਸ਼ ਕੌਮ ਦੇ ਲਈ ਉਹ ਨਗਰ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਅੰਕਿਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਗਰਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰ ਚੁੱਕਦਾ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਨਾਲ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇੱਥੇ ਹਰ ਸਾਲ ਬੜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਨਾਲ ਇਹ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਬੁਲਾਰੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਆਮ ਮੇਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਉਹ ਆ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦੇਵੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦੇਵੇ ਉਹਨੂੰ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਆਓ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਮਾਂ ਬੜਾ ਸੀਮਿਤ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੌਸ ਹੋਏ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਬੀਤ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕੁਝ ਬਾਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦੋ ਕਵਿਤਾ ਕਹਿ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਤੋਂ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਖਿਮਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੌਮ ਦੇ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖੇ ਨੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸੱਜਣਾ ਵੱਲੋਂ ਦਾਸ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਚੌਥੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਦੋ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸਿਰ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਮੰਨਦਾ ਹੋਇਆ ਯਤਨ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦੋ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਚੌਥੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚੋਂ ਕਹੀਆਂ ਜਾਣ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਨ ਪੈਂਦੇ ਖਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਹੰਕਾਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਦੋ ਜੰਗਾਂ ਇੰਨੇ ਵਕਤ ਦੀ ਹਕੂਮਤਾਂ ਲੜੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹੰਕਾਰ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਹੋਵਾਂ ਤੇ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਦੇ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਬੰਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਹਰ ਜੀਉ ਹੰਕਾਰ ਨਾ ਭਾਵਈ ਵੇਦ ਕੂਕ ਸੁਣਾਵੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹੰਕਾਰ ਸੀ ਤੀਸਰੀ ਜੰਗ ਫੂਲ ਮਹਾਰਾਜ ਵਾਲੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪੈਂਦੇ ਖਾਂ ਨੂੰ ਖੜਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੰਗ ਜਿੱਤ ਕੇ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਬੜਾ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਬਾਬੇ ਬਿਰੀ ਚੰਦ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਆਖੀ ਮੁੜ ਕੇ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਨਾ ਕਰਨ ਮੇਰੀ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜੰਗ ਨਾ ਲੜਨ
बाबे बिरी चंद ने छेवें पातशाह नूं आख्या महाराज पैरे खां दे विच अजे वी हंकार बोलदा, पैरे खां नाराज है। एक दिन विसाखी दे मेले उत्ते एक चतर सैन सागर आया, महाराज ने आख्या बाबा बिरी चंद आ जा पैरे खां नूं लिया सदके। आया पैरे खां, महाराज ने चिट्टा बाज अपने वड्डे पुत्र बाबा गुरदत्ता जी नूं दित्ता और बाकी दीआं तीन चीजां सोने दी मुठ वाली तलवार, घोड़ा, एक पोशाक जेड़ी छेवें पातशाह वास्ते महाराज वास्ते ओ चतर सैन ले आया। महाराज ने रुसे होए पैरे खां नूं दे के आख्या ले चीजां ते अगे वास्ते हंकार ना करी ते याद रखी गुरु दरबार विच चढ़ के आवी घोड़े ते ए चीजां पहन के आवी। आओ जी, पैरे खां झुकिया होया छेवें पातशाह दे दरबार विच अपनी गलती दा हज़ार छेवें पातशाह महाराज कोल किवें कर रहा है, सुनो जरा प्यार सरकार नाल तेड़ी वालियां दे दसां उहनां अखरां नूं। हे ऐं बयान कर रहा, ਕਿਸੇ ਦੀ ਜੋ ਰੋਟੀ ਨਿੰਦੇ ਉਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆ ਮੈਂ, ਝੂਠੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੇ ਉਸ ਦਾ ਮੈਂ ਯਾਰ ਨਹੀਂ। ਇਸਤਰੀ ਤੇ ਘੋੜੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨੀ ਮਜ਼ਹਬ ਕੋਈ, ਮਾਇਆ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਹੁੰਦੇ ਬਾਪ ਦੇ ਵੀ ਯਾਰ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਦਵੈਤ ਜੋ ਨਾ ਨੇਕ ਦਿਲੋਂ ਕੰਮ ਕਰੇ ਯਾਰ, ਲੋਭੀ ਆਦਮੀ ਦਾ ਕੁੱਤੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਵਕਾਰ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਾਦਾ ਜੀਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਸਰੋਤੇ ਹੁੰਦੇ, ਸਿੱਖ ਕਾਦਾ ਜੀਦਾ ਸੋਧ ਆਪਣਾ ਵਿਚਾਰ ਨਹੀਂ। ਗਲ ਪੱਲਾ ਪਾਗੇ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਬੋਲੇ, ਜੀ ਪੱਛੋ ਤਾਵੋਗੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਰੱਖੇ ਜੇ ਓਲੇ। ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਵਾਰੇ ਬੀਤਿਆ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਆਉਂਦਾ, ਧਨ ਭਾਗ ਨੂੰ ਮਾਣੇ ਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਸ ਕਦੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ। ਗਲ ਪੱਲਾ ਪਾ ਗਏ ਤੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਬੋਲੇ, ਜੀ ਪੱਛੋ ਤਾਵੋਗੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਰੱਖੇ ਜੇ ਓਲੇ। ਮੈਂ ਪਲ ਵਿੱਚ ਤੋੜ ਦਿੰਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਬੈਠੇ ਮੋਰਚਾ ਲਾ ਕੇ, ਜਦ ਵੇਂਦੇ ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ। ਲੱਖਾਂ ਜਿਰ ਨੀਲਾ ਚੋ ਵਿਰਲੇ ਮੱਲਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਉਂਦੇ, ਸਭ ਡਟ ਕੇ ਲੜਦੇ ਨਾ ਰਣ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਨਾ ਜਿੱਤ ਪਾਉਂਦੇ। ਲੜਨਾ ਕੋਈ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ, ਮਾੜਾ ਦਿਲ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ, ਤਨ ਭਾਗ ਨੂੰ ਮਾਣੇ ਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਸ ਕਦੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਹੁਣ ਗਲਤ ਜਾਪਦਾ, ਹੁਣ ਗਲਤ ਜਾਪਦਾ ਏ, ਮੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਤੁਸਾਨੂੰ ਲੜਨਾ, ਬਿਨ ਮੇਰੇ ਸਹਾਰੇ ਤੋਂ ਹਰ ਥਾਂ ਕੰਮ ਨੇ ਪਰੇ ਚੜਨਾ। ਮੈਂ ਦਿਲ ਦੇ ਚਾਲ ਆਉਂਦਾ ਵੇਂਦਾ ਧਰਮ ਦੇ ਤੀਰ ਚਲਾ ਕੇ, ਹੰਕਾਰੇ ਰੋਲ ਦਿੰਦਾ ਰੱਖਦਾ ਬੁਰਜ ਹੈਂਕੜੀ ਟਾ ਕੇ। ਜੇ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਘਲ ਦਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਪਲਾਂ ਦੇ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਟੂੰਦਾ ਡੋਲਿਆਂ ਨੂੰ ਛਾਤੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਥਾਂ ਡਾਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਮਿਲਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਣ ਵਿੱਚ ਰੁੱਸੇ ਯਾਰ ਮਨਾਉਂਦਾ, ਤਨ ਭਾਗ ਨੂੰ ਮਾਣੇ ਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਸ ਕਦੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਵੇਲਾ ਬੈਠ ਰਿਹਾ ਪਲਿਆ ਪੁੱਤ ਮਖਣੀਆਂ ਖਾ ਕੇ, ਨਾ ਪਿਓ ਦੀ ਸੇਵ ਕਰੇ ਦੱਸੂ ਕੀ ਦਰਗਾਹ ਸਿੱਖੀ ਦਾ। ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਖਵਾ ਕੇ ਪਾਲਿਆ, ਵਾ ਤੱਤੀ ਲੱਗੇ ਨਾ ਦਾਸ ਨੂੰ ਗੁਰ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਸੰਭਾਲਿਆ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਜੋ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਜੋ, ਮੁੜ ਕੇ ਕਦੇ ਨੀ ਮੁੱਖ ਵਿਖਾਉਂਦਾ, ਤਨ ਭਾਗ ਨੂੰ ਮਾਣੇ ਦੇ ਤੁਹਾਡਾ
माने दी एवे फेर कदे ना करियो एवे फेर कदे ना करियो जे मौका बन जावे दादा कदम संभल के धरियो भुल जे हकीकत यो ओनी योगी दे मन पाउंदे तन पागन माने दे तोड़ा दास करे कम आउंदा चीजा लैके मुकर जाता है बाज बाबा जी वाले जवाई फड़ लेंदा ते इथों चौथी जंग दा मुढ बजदा कदे फिर समा बनिया किवें पंज जरनैल आए लाहौर तों चढ़ के ते पंजां चों एक भी जूंदा वापस नहीं गया 75,000 फौज लैके आए सी पैंदे खान हुणी पर जूंदा कोई नहीं गया कदे समा बनिया इथों गेरापन फिर बयान कीता जाएगा। मैं ते सारी ही प्रबंधक कमेटी का प्रधान जी का सरदार जसविंदर सिंह होना दा सरदार गुरमुख सिंह सकत्तर साहब होना दा सारी ही कमेटी दा अपने तह दिल दीयां गराइयां तों धन्नवाद करदा होया खिमांदा जाचक हां। सारी संगत बुलाओ फतेह दिओ प्यार दा सबूत आखो गज के जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। कौमां जिउंदियां सदा कुर्बानियां दे कौम मरे ते अणख है मर जांदी उस कौम नू सदा इतिहास पूजे ते बिबता हस के कौम डो जर जांदी हो सरदे सरदार कहे आपां ते तायो श्री दुस्तारा सो दिया ने सिंह मरनो कदे ना मूल डर दे ते तायो मौत है सिंगा तो डर जांदी। वाहिगुरु राज आन राज पानान पान दीवान देव उपमा महान चवर शतर तख दे मालक गद्दी ते बिराजमान कलजु के बोहित बाणी के जहार जुग जुग अटल साहिब सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की पावन पवित्र हजूरी अंदर सुभाए मान परम सन्मान योग सत्कार जो गुरु प्यारे खालसा जी प्यार विच आओ ते गज के गजाओ जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मेरे तो पहलों बहुत ही महान विद्वाना पासों आप जी गोरे इतिहास सिख इतिहास श्रवण कर रहे सी समा केवल 35 मिनट का है। सिख इतिहास अंदर एक महान सूरबीर योधे की गाथा आप जी के समक्ष लैके हाजिर हाँ। सन्मानजो खालसा जी जे ते पिछोकड़ तो फड़ा तो 35 मिनट इसे तरह निकल जाएगा। आओ बड़ा शॉर्टकट रूप अंदर एक दो रचनावां कह के आप जी तो खिमा मंगा। 1800 ईस्वी अंदर कौम का जथेदार श्री अकाल तख्त साहब का जथेदार गुरपुरी प्याना कर गया जो मेरे बहुत ही सन्मान योग वीर गुरमुख सिंह जी बड़े सूझवान ने जो ना हुक्म लगाया है उस हुक्म नू मद्देनजर रखदे होया यह मसला आ गया तुहाडे बजुर्गों के कोल साडे बजुर्गों के कोल भी कौम का जथेदार किनू बनाया जाए। अज यह मसला तुहाडे कोल नहीं वखरी गल है। हुण जिहड़े नौजवान का नाम अनाउंस किया गया नौजवान डेरे विच मौजूद नहीं जदों घोड़े ते चढ़ के डेरे विच आया ते तुहाडे साडे बजुर्गों ने तलवारां बेमियान करके जकारे छड़ी। इन्हें आख्या मेरी खुश आमद क्यों मैनू जीव आया क्यों इन्ना सत्कार मेरा क्यों ते समुची कौम ने आख्या तुहाडा सत्कार नहीं इस श्री अकाल तख्त साहब के जथेदार का सत्कार किया जा रहा है। तुसी जथेदार बना दिते गए हो हाथ जोड़ के आख्या दुआई खुदा दी मैनू जथेदारी ना दियो अज अज भावें मेरे वर्गे नूं नितनेम भी ना आउंदा होवे मैं किहदे नालों घट मैनू बनाओ खा जथेदार। इन्हें आख्या दुआई खुदा दी मैनू जथेदारी ना दियो जदों तुसी मैनू जथेदारी दा छज मेरे गल नाल बन दिता ते मैनू तुसी गुरु घर दी सेवा नहीं करन देनी सेवा मेरे कोलों खुस जावेगी जथेदारी बाद विच सेवा पहिलो। कौम ने आख्या कौम की बेनती नहीं है कौम का हुक्म है। 1800 ईस्वी अंदर जेदी ताज पोशी हुई है सिंह साहब सरदार ईसर सिंह जी के भुचंगी सन्मान योग बाबा फूला सिंह अकाली संधा वालिया के कोलों भी इन्होंने अमृतसर आजाद करवाया। मैं बहुता पिछोकड़ नहीं जाना उधर
सरदार श्याम सिंह अटारी ने पेशावर का इलाका खोल के दोस्त मुहम्मद खान के कोलों अपनी तलवार के बाहूबल के नाल सिख राज दे विच मिलाया। सरदार हरि सिंह नलूए ने कश्मीर का इलाका खोल के सिख राज दे विच मिलाया। पता लगा अजीम खान नूं, अजीम खान ने यहाद का झंडा खड़ा किया। याद रखियो सब तो वध मुसलमान कौम ने अपने प्रचारकों का विश्वास किया, सिख कौम ने नहीं किया, क्योंकि साढ़े प्रचारक भी ना उहो जे रह गए। प्रचारक भी दोगले हो गए, वकाऊ हो गए, कार्ड विच जरा ज्यादा माया पाया जाए तो प्रचारक उस पास। लेकिन मुसलमान धर्म ने जिन्ना अपने प्रचारकों का सत्कार किया, जिन्ना विश्वास उन्हें मौलवियों का किया, उन्ना विश्वास असं अपने गुरु घर के ग्रंथियों का भी नहीं करते। मौलवियों ने जहाद का झंडा खड़ा करके धर्म का कीरने पा के 35,000 मुलखिया अजीम खान ने इकट्ठा किया। ये भरा दोस्त मुहम्मद खान वीर जी सैट कर दिया। ये 50 भरा सन एक खानदान के 12 जे खानदान अंदर एक मरदा सीगा ते दूजा गद्दी ते बह जांदा सीगा, दूजा मरदा सी ते तीजा गद्दी ते बह जांदा सी। अजीम खान अपने 35,000 मुलखिए लैके दरिया लुंडे के कंधे ते पुजा। याद रखियो सन्मान जो खालसा जी, दरिया लुंडे वर्गा दरिया तुहानू दुनिया ते कोई नहीं मिलेगा। दुनिया ते तुसी पंजां दरियावां दी धरती पंजाब नूं कहिंदे हो, लेकिन दुनिया के जितने भी दरिया ने यह चढ़ते तो लेंदे वाले पासे नूं वगदे ने। दुनिया का वाहिद इको एक लुंडा दरिया है जिहड़ा लेंदे तो चढ़ते वाले पासे नूं वगदा। लुंडा दरिया पार किया, अटक दरिया पार किया। अजीम खान ने अपने भरावां दे इलाकियां ते जाके जिहड़े खुसे होए सन इन्हां ते कब्जा कर लिया। पता लगा शेरे पंजाब नूं, शेरे पंजाब ने एक हलकारा बाबा फूला सिंह अकाली दे कोल श्री अकाल तख्त साहिब भेजे। बैठा होया सिंह साहिब ते जिहड़ा शेरे पंजाब वालों सुनेहा लेके आया सीगा हलकारा, उन्हें रो रो के फरियाद की, सब कुछ सूहे दसिया। उन्हें तीरे तीरे उन्हें फूला सिंह नूं आखिया, सुन गुणी गहीरे चढ़ आए पठान दे काबलों, करपंद लमीड़े उन्हां दे हेठां घोड़े काबली, जिन्हां पर्वत चीरे उन्हां इक साहे कढ लै, पंद तीरे तीरे उन्हां राह दे पत्थर तिलां वांग, बिन कहानियों पीड़े उन्हें जमदूतां दे झुंड दे, कुछ अज बिने लीड़े उन्हां दे कुड़ते वी गज दे, हाली भी पीड़े उन्हें टांके लाए जागती नहीं लाए भीड़े, उन्हां दे तेड़ सुथना जो तंबू सीड़े, उन्हां दियां धौना बोतर चिटियां ते दंद करीड़े, उन्हें मावा सिगला छी खा लिया ना छुरियां चीरे, उथे काने गंजे आ गए माखे ते टीरे, उथे रहियां घर जनानियां जा बुढ़े ठीरे, ज्यो रोटी पानी पै गया तुर निकले कीड़े। बाबा जी की दसां, साडे सिख राज नूं बर्बाद करन वास्ते अजीम खान झुंडां दे झुंड लैके राक्षसां दे चढ़ बैठा। बाबा जी ने आख्या गल की है, उन्हें आख्या गल कोई नहीं, शेरे पंजाब ने यह बेनती तुहाडे चरणां विच पुचाई है कि जे तुसीं साडी मदद करो तो साडा सिख राज बचदा है, वरना साडा सिख राज नेस तो नबूद हो जाएगा। बाबे फूला सिंह ने आख्या जा जाके कहते शेरे पंजाब नूं मैं तुरे आउणा, फिक्र ना करे। निहंग सिंह 800 निहंगा नूं नाल लैके, 800 की गिणती है, 800 निहंग सिंह नूं नाल लैके बाबा फूला सिंह अकाली 12 दरी विच जाके उतरिया। मेरे बुजुर्ग बैठे ने सियाने पाकिस्तान गए होणगे, 12 दरी दे 12 दरवाजे होण करके उहनूं 12 दरी आख्या जांदा। उहदे ऐन सेंटर विच बैठा करदा सीगा छेरे पंजाब। इहदे चौगिरदे कुर्सियां लगिया करदियां सन, इहदे सज्जे पासे वाली कुर्सी हमेशा खाली रहिंदी सी। कोई कहिंदा ध्यान सिंह डोगरे वास्ते, बिल्कुल गलत बात है, ध्यान सिंह डोगरे वास्ते नहीं, वो श्री अकाल तख्त साहब के जथेदार वास्ते राखवी रखी हुई है। हुण बाबा फूला सिंह अकाली की उम्र 63 साल की है, जो पुजा ना बाबा फूला सिंह अकाली 12 दरी के बार बार, यदि 800 निहंग सिंह ने 400 निहंग सिंह एक बन्ने हो गया, तो 400 निहंग सिंह एक बन्ने तलवारा बेमियान कर लिया, विचों दी लंघ रहा बुढ़ा जरनैल बाबा फूला सिंह अकाली, यदा चिट्टे रंग का दाड़ा, एदा नीले रंग का बाणा, सिर ते नीले रंग का दुमाला, दुमाले विच पीले रंग का फल्ला, दुमाले ते सजे हुए चक्कर, एदी ढाक ते दो तारा खंडा, एदे हाथ विच फड़ी हुई श्री साहिब, सजे मोढे ते पाया होया तीरां दा पत्था, खब्बे मोढे ते कमान, ते बाबा फूला सिंह अकाली मटक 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 करदा तुरिया जा रहा। अंदर शेरे पंजाब की जिहड़ी खाली कुर्सी सीगी उहदे लागे बैठा होया सरदार श्याम सिंह अटारी।
सरदार श्याम सिंह अटारी दे लागे देसा सिंह मजीठिया दा जे देसा सिंह मजीठिया बिक्रमजीत सिंह मजीठिया दा दादा बैठा उहदे लागे बैठा होया सन्मान योग अतर सिंह कालिया वाला दूसरे बन्ने झाती मार गए शेरे पंजाब दे लागे बैठा हरी सिंह नलुआ हरी सिंह नलुआ दे लागे फकीर अजीजोदीन दे लागे अयोध्या प्रसाद दे लागे वंतूरा वंतूरे दे लागे अलार्ड ते जदों बाबा फूला सिंह अकाली ने अपना कदम पाया ना शाही दरबार अंदर ते कौम दे बादशाह ने उठ के आख्या सिंह साहब वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह इशारा कीता तुहाडे वास्ते कुर्सी खाली पहलो कौम दा जथेदार बैठा मुड़के बादशाह बैठा मुड़के वारी वारी जरनैल अज इन्हां कौम दे जथेदारां दा सत्कार हैगा अज ते मंत्री नूं मिलना होवे कौम दे जथेदारां निलकड़ियां लैंदे फिरदे ने मंत्री तां वी नहीं मिलदा बाबे फूला सिंह ने मोढे ते हथ मार के आख्या कहिंदा रणजीत सिंह की गल है रणजीत सिंह ने आख्या नियंग सिंह बाबा जी की दसां मेरा ते राज पा गई उजड़ चलिया बाबा फूला सिंह ने आख्या मैं आ गया फिक्र ना कर गुट तो फड़िया बाबे फूला सिंह ने लै गया डेरा साहेब पंजवें बापू गुरु अर्जन देव दे घर कहन लगा वेख रणजीत सिंह मैं लगा अरदास करन ते तू जित जाना है दस जे तू जित गए ते बाबे नानक दे घर नूं की देवेगा इहने आख्या मैं बाबे नानक दे घर वास्ते खजाने खोल देंगा बाबा फूला सिंह ने आख्या खजाने तेरे प्यो दे नहीं ये खजाने ने बाबे नानक दे ने तू इन्हां दा चौकीदार है मैं लगा अरदास करन जे तू बाबे नानक दे घर वास्ते खजाने खोलेगा ना ते जाओ बाबा फूला सिंह अकालिया जो वायदा करता है मैं दाने जंग अंदर जाके बाबा फूला सिंह अकालिया अपने सुवासा की गंढ खोलने तो गुरेज नहीं करेगा हुण अरदास लगा कर निहंग सिंह किवें कर लगा अरदास एक बन्ने छेरे पंजाब दूसरे बन्ने बाबा फूला सिंह अकाली गल विच पाया हजूर गा दोवें हथ जोड़ के बाबा फूला सिंह अकाली गुरु अर्जन देव महाराज ने कुछ इहो कहिंदा
ਦਿੱਤੀ ਓ ਸਿਰਖ ਵੰਗਾਰੀ ਹੋਰ ਰੁਚਿਆ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਓ ਸਿਰਖ ਵੰਗਾਰੀ ਹੋਰ ਰੁਚਿਆ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਓ ਸਿਰਖ ਵੰਗਾਰੀ ਹੋ ਤੇਰਾ ਨਾਲੇ ਖਾਲਸੇ ਕਰ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਓ ਤੇਰਾ ਨਾਲੇ ਖਾਲਸੇ ਕਰ ਲਈ ਤਿਆਰੀ बचिया अपने समय विच केवल एको वार कह के आप जी दुखे मामंग अरदास करके कौम दा यथेदार ते कौम दा बादशाह दोवें वापस आए। मेरे बड़े सन्मानयोग वीर काला सिंह जी मिस्त्री उन्हां वल्लों बड़ा प्यार भेजे गए सतगुरु कृपा करे महाराज होर गुरमुख संगतां वल्लों बेअंत प्यार भेजे गए सतगुरु सभनां दीआं हाजरियां दर प्रवान करन प्यार विच आओ ते कहो जी नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत आपा। हुण पहला जथा लैके कौन जावे? बाबा फूला सिंह ने आख्या मैं जावांगा पहला जथा लैके। लागे खलोता सीगा हरी सिंह नलुआ, हाथ जोड़ के झोली अड़ के कहन लगा सिंह साहिब अरदास तुसी कीती है ते कृपा करके फल मेरी झोली विच डिग लैन दिओ, पहला जथा लैके मैं जावांगा। शेरे पंजाब ने आख्या तू कल्ला नहीं जावेगा, तेरे नाल मेरा लख ते जिगर कंवर शेर सिंह जावेगा। दूजा जथा लैके बाबा फूला सिंह ने आख्या मैं जावांगा, उन्हें आख्या तुसी भी कल्ले नहीं जाओगे, तुहाडे नाल देसा सिंह मजीठिया जाएगा, मैं भी पिछे नहीं रवांगा। तीजा जथा लैके शेरे पंजाब ने आख्या मैं जावांगा, शाम सिंह अटारी ने छाती ते हाथ मार के आख्या मैं तुहाडे नाल जावांगा। हुण पहला जथा सरदार हरी सिंह नलुआ कवर कश्मीर सिंह कवर शेर सिंह दा तोरिया गया, जदों अटक दरिया ते गए ना मलाहा दे कोलों बेड़ियां दा पुल बद्धा उहदे उपर दी हरी सिंह नलुए ने अपनी फौज अगे झुकी। सामने जहांगीरे दा किला है, जहांगीरे दे किले ते जाके सरदार हरी सिंह नलुए ने कब्जा कर लिया। हुण इधरले बन्नियो जबार खां दौड़ के चले गया दोस्त मोहम्मद खां दे कोल, कहिंदा आ गया, कहिंदा उत्थे हरी सिंह नलुआ आ गया। उहने आख्या अगे खूह पिछे खाई है, उधर हरी सिंह नलुआ इधरों अजीम खां, जदों पता लग गया उहदा जित्तिया होया किला हार के आ गया, तेनू हार नहीं पवेगा तेनू सजाए मौत देगा। उन्हें आख्या मैं करा की, मैं तेरा भरा कोई करते सही? उन्हें आख्या करना की है, 35,000 फौज वीर दी है ते 20,000 मेरी है, 55,000 फौज जहांगीरे दे किले ते जाके सुट दे, जैसे हरी सिंह नलुआ मार लिया ते समझ ली लाहौर जीत लिया। हुण एक बंदे
सरदार हरी सिंह नलूगे दी उंगलां ते गिनन जोगी फौज ते दूसरे बन्ने 55,000 मुल्क हैया आग बरा रहे हैं। किसे जरनैल ने आके शेरे पंजाब नूं दस्या, उदों दस्या जदों अटक दरिया दे कंढे ते शेरे पंजाब ते बाबा फूला सिंह अकाली अपनी फौज लैके बैठलोते सीगे, वेंतूरा ते लाल दा अपना तोपखाना लैके जे नहीं सी पहुंचे, सामने तोपां दी दण दनाहट शेरे पंजाब दे कन्नां विच पैंदी है ते शेरे पंजाब ने आख्या बड़ी गलत बात है, बेड़ियां दा पुल टुट चुका है, सिंह साहब असीं अटक दरिया पार किवें करना है। बाबे फूला सिंह ने आख्या तेनू बेड़ियां ते भरोसा है, तेनू गुरु कलगीधर महाराज ते कोई भरोसा नहीं। शेरे पंजाब ने आख्या आपने नालों ज्यादा भरोसा मैनू गुरु कलगीधर। फूला सिंह ने आख्या लाओ फिर पैरां तो जोड़ा, पैरां तो जोड़ा लाया। देसा सिंह मजीठिया, बाबा फूला सिंह अकाली, आतर सिंह कालिया वाला इत्यादिक पंजां योधे ने पैरां तो जोड़ा लाया ते गल विच पाया हजूर का अरदास कीती। कुछ कहिंदे ने अटक दरिया ने राह नहीं सी दित्ता, गलत बात, जे अटक दरिया ने राह ना दिता हो ते फिर अरदास भी किसे काम नहीं। अरदास कदी होई जे पूर्ण ना होवे, रहो विचार। बाबा फूला सिंह अकाली ने अपना घोड़ा अगे किया, घोड़े के दोवें पैर जदों पए ना दरिया अटक अंदर, ते मानो कोई कवि वेख रहा होवे अटक दरिया ने छल मारी जिहड़ी बाबा फूला सिंह अकाली दे घोड़े दे तंग नाल खो खह के लंघी। मानो अटक दरिया कह रहा वे ओ नंगा मेरे ते सलोक स्वर्ग आए बेड़ियां तार के लंघ गए, मेरे ते सिकंदर वर्गे बादशाह बेड़ियां थानी लंघ गए, पर मैं अज तक कदी घोड़े का पौड़ अपने विच नहीं पैण दिता। जे कि घोड़े से चढ़ के मेरे विच आयो ना ते तेनू घोड़े समेत ना मैं रोड़ के लै गया ते मेरा नाम ही अटक नहीं। अटक बाबा फूला सिंह नूं कुछ कह रहा है सन्मान जो खालसा जी। एक बन्ने निहंग सिंह है, दूसरे बन्ने अटक दरिया है। बाबा फूला सिंह अकाली रोह विच आण के अटक दरिया नूं दो शब्द अटका अटकदा थोड़ी जी गल पिछे तिया में फैड़िया मान वधाई दा नहीं एवें बोलिया मान दे विच ंग किसे दे रंग बेच पाईदा नहीं ते भंग किसे दे रंग बेच पाईदा नहीं। ए बाबा फूला सिंह ने सवाल किया है अटक दरिया नू ते हुण अटक दरिया अगो निहंग सिंह नू जवाब लगा देण की कहिंदा है। अटक दरिया दो लैणा ओह वी नजर सरण कर ओ शाह होश कर माग टटीरिया दे ते मथा सागरा दे नाल कदे लाईदा नहीं मैं हां अटिक अटकाया नहीं जा सकदा ते एवें जा यारा रौला पाईदा नहीं तिया मेरा यारा रौला पाईदा नहीं। बाबे फूला सिंह ने आख्या फिर तू रज के वग रज के जे साडे विच गुरु कलगीधर महाराज दी किते गैरत होई ना साडे अंदर किते अणख होई कि असीं तैनूं गभिओ पाड़ के ना तेरे विचों दी लंघे ते मेरा नाम ही बाबा फूला सिंह अकाली। बाबा फूला सिंह अकाली ने अरदासा सोदिया छड्या जकारा हरी सिंह नूं, माफ करियो शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंह अपने योधिया नूं लैके अटक दरिया तो पार हो गए। अकोड़े दे मैदान अंदर पैर पाया लगे हुए तंबू, चेत दी संगरांद 14 मार्च अमृत वेला, अरदास बेनती तो बाद विच कड़ाह प्रसाद वाला सिंह लगा देग वरताउण। आओ मैं शॉर्टकट रूप अंदर केवल वार कहन लगे क्योंकि समा सीमित है, 10 मिनट का समा बचिया तो वार कह के समाप्त कर। बाबा फूला सिंह अकाली ने सेवादार नूं आख्या रूह अजे देख ना वरताई। शेरे पंजाब ने आख्या की गल। बाबा फूला सिंह कहन लगा शेरे पंजाब असीं आए ये दौड़ गए ने, असीं लाहौर जाने इन्हां ने वापस फिर आ जाने। मैं चाहना अज बाबा फूला सिंह अकाली रवे चाहे ना रवे पर जिंदगी अंदर कदी इस धरती ते पैर नहीं पाउण जोगे मैं छड्डांगा। तैनूं मंजूर है
शेरे पंजाब ने आख्या मैनू मंजूर है। बाबा फूला सिंह ने आख्या तू हां सियासी बंदा कुछ सोच ला, एक दिन दो दिन महीना छह महीने मैं छाउनी पा के बह जाना, मुड़के कल नू कवेगा मैनू निहंगणे मरवा के रख दिता, कुछ सोच ला। शेरे पंजाब ने आख्या नहीं मैनू मंजूर है। बाबे फूला सिंह अकाली ने आख्या मैं लगा अरदास करन, हुण तीजी अरदास कर लगा बाबा फूला सिंह अकाली तीजी, ते जदों मैं अरदास कर ली फिर मैं किसी नू भजन नहीं देना। शेरे पंजाब ने आख्या मेरी गैरत ते कोई शक है तुहानू? बाबे फूला सिंह ने आख्या नहीं। तीजी अरदास की बाबा फूला सिंह अकाली ने, हे दसम पिता गुरु कलगीधर सच्चे पातशाह, गुरु के खालसे का खुस्सा होया राज भाग, गुरु का खालसा अपना कब्जा लैन वास्ते आया है। महाराज असी किसी ने बेअन्याई नहीं कर रहे, असी अपना हक लैन वास्ते आए। खालसे नूं फतेह जाबी बख्शनी जकारे छड़े गए। 14 मार्च के सूरज ने सुनहरी किरणा जो धरती से सुटिया ना, उधरों बाबा फूला सिंह अकाली पहला जत्था लैके तुरिया देसा सिंह मजीठिया, ते दूसरा जत्था लैके तुरिया बाबा फूला सिंह अकाली। इन्हें नूं शेरे पंजाब के कन विच किसी ने कोई जान के आख्या, तो शेरे पंजाब ने आख्या सिंह साहब रुक जाओ। बाबे फूला सिंह अकाली ने आख्या हुण की बिल्ली छिक गई है? उन्हें आख्या साडा तोपखाना नहीं आया। बाबे फूला सिंह अकाली ने आख्या तेनू भरोसा होवेगा अपनियां तोपां ते? मैनू भरोसा की हुई अरदास से, तू अपनियां तोपां उड़ीक, हुण मैं अपनी सदा की संगण श्री साहब दे नाल दुश्मन ना दो हाथ कर। नाले याद रख तू आप सुनी अरदास जा सुनिया जा कारा, फिर क्यों ना मैनू जान दे पावे हटकारा। मैं सिंह गुरु दशमेश का कोई नहीं वनजारा, मेरे बाही ने छणकन चूड़ियां हाथ कड़ा करारा, जा हट जा मेरे सामने कोई हो जू कारा, फिर जावे ना तेरे विच दी खंडा दो तारा, मत लोड़ होवे सिख राज नू तेरी सरदारा। उन्हें आख्या छेरे पंजाब कितने अगले मोर्चे ते मेरे सामने होया ना, ते तेरे टोटे मैं करांगा। इहदे पिछे बड़ा वड्डा इतिहास सीगा। बाबा फूला सिंह नू पता सीगा कि तुरकी पहाड़ी ते 40 तोपां दण दना रहीआं ने, इन्हें तोपां ने लिहाज नहीं करना। अज कौम का जथेदार मर जाए तो 20 वारी मर जाए, पर अज कौम का बादशाह नहीं मरना चाहिए। बाबे फूला सिंह ने आख्या नंग सिंह और सामने वेख रहे हो तोपा चल दिया, ते नंगा ने चकारे छड़ के आख्या जी। बाबे फूला सिंह ने आख्या बंद कर सकते हो? ते नंगा ने आख्या सिंह साहब जे तुहाडा हुक्म होवे असी अपने दमालिया समेत अपने सिर इन्हां तोपां दे मूंह विच जे कि तोपां नूं चलो बंद कर सकते। बाबे फूला सिंह ने आख्या छेरे पंजाब वेख तेरिया तोपां ते मिस हो जाणगियां पर मेरे निहंग मिस नहीं होणगे। फिर छड़िया जकारा बाबे फूला सिंह ने, इहदा 1500 निहंग सिंह जिन्हां दे विचों 700 पैदल, बहुत ही सन्मानयोग कौम दे महान ढाडियां विचों ज्ञानी तरसेम सिंह जी मोरां वाली, कौन नहीं जानता दुनिया के बच्चे बच्चे की जबान से उन्होंने दाना है। जी आया मैं अपने जथे नूं कह रहा, गुरु कृपा करे सच्चे पातशाह। सन्मान जो खालसा जी आओ, जो एडे वे विद्वान आप की कचहरी में आ जाए फिर मेरे वर्गा तुच्छ बुद्धि वाला इंसान खलोता ज्यादा चिर चंगा नहीं लगता। बाबा फूला सिंह अकाली ने छड़िया जकारा ते घोड़े की कीती है सवारी, नौशहरे के मैदान अंदर बाबा फूला सिंह अकाली चढ़ता जा रहा। एक गोली आई जिहड़ी बाबा फूला सिंह अकाली दे सज्जे गोडे विच वजी, घोड़ा छड्डिया ते बाबा फूला सिंह अकाली हाथी दी अंबारी विच बैठा होया। इहदियां तीरां ने डंग सवारे, इहदी कमान ने अंगड़ाइयां लईआं, इहदी तलवार उछल के म्यानों बाहर आई, इहदे तों तारे खंडे ने खाधे वल छड के जकारा। यस कदर बाबा फूला सिंह अकाली एक आखिरी हल्ला करदे उस वेले दे नक्शे नूं वार देख रहे उच घुम्मण दा टाडी जत्था।
ਸੱਜ ਕੇ उच्चा वेके ठिकाणा मन भावदा लिया सूरमे सिंघासन
बार फिर खाके कई गोलियां, दूजी बार फिर खाके कई गोलियां, धरती डट के आया। हो गया शहीद सिंह सीधला, हो गया शहीद सिंह सीधला, झंडा खालसे दी जत दे चुला, याद रहिंदियां रहिंदियां योदा तेरिया, हां जी हां वरा दुनिया जा। एक बारी गज के आखो सतनाम श्री वाहेगुरु। 14 मार्च सन 1823 नु बाबा फूला सिंह अकाली शहीद होया, एदो आगे की होया समा समाप्त है। दोबारा तय दिल तो धन्यवाद करदे ज्ञानी तरसेम सिंह जी मोरांवाली साहब उन्होंने समुचे ही जथे दा, मेरे बहुत ही सन्मानयोग वीर गुरलाल सिंह जी सहोता समुचे जथे वालों बड़ा प्यार भी आया। गुरु महाराज सच्चे पातशाह जी कृपा करन, इस तरह मेरी पीरी के मालिक गुरु हरगोबिंद साहब इन्हों के सिर ते मीर भरिया हाथ रखन, सतगुरु सच्चे पातशाह महाराज चढ़दी कलाई दात बख्शन। कोटान कोट शुक्र है गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी का, तय दिल तो धन्यवाद है प्रबंधक कमेटी का, मेरे सन्मानयोग वीर गुरमुख सिंह जी होना का जिन्होंने हुक्म लगा के पहली बार आप बराबर वर्गियां संगतों के दीदार करवाए ने, साउंड वाले वीर का तय दिल तो धन्यवाद। होइया बेअंत भुला चुकां दी खिमा बख्शिश करते हुए कहो जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह। चुकन लई नहीं अखियां सिख दियां, ये बनिया ने शहीदी खुमारियां लई।